आज हम आप लोगों को दिखाएंगे सोलेनॉइड वाल्व का सर्विसिंग एंड रिपेयरिंग कैसे किया जाता है। वो सिस्टम के साथ ये सोलेनॉइड वाल्व कैसे काम करता है वो भी मैं आप लोगों को दिखाएंगे। ये हमारे पास जो सोलेनॉइड वाल्व है ये डनफोर्स का है। ये 5/8 फ्लायर है। इसमें आरओ दिया हुआ है। जब भी हम सिस्टम में लगाएंगे आरओ को हिसाब से लगाना चाहिए सिस्टम में। ये फ्री ऑन इनले है, ये फ्री ऑन आउटलेट है। इसके ऊपर एक कोयल है। इसको खींचने से नहीं आएंगे। इसको हम लोग थोड़ा सा स्क्रू ड्राइवर डाल के फ्लैट स्क्रू ड्राइवर डाल के इसको थोड़ा सा लिफ्ट करना, तब वो ऊपर की तरफ आएगा। क्योंकि इसका अंदर ये लॉक है, आप लोग देख सकते हैं इसको, वो इसका अंदर आके लॉक हो जाते हैं। इसका अंदर क्या है वो मैं आप लोग को दिखाएंगे। इसमें जो है 4 स्क्रू है। हमारे पास जो है जो अलन की है वो जो है हम फ्लावर अलन की है। ये फ्लावर अलन की से ये स्क्रू खोलेंगे। नॉर्मल अलन की से ये नहीं, हम लोग नहीं खोल सकते हम लोग उसको। देख सकते हो इसको। इसमें डायफ्राम है, ये प्लंजर है, इसके अंदर स्प्रिंग है। ये जो डायफ्राम है तो कैसे काम करते हैं सिस्टम के साथ वो मैं आप लोगों को दिखाएगा अभी। ये जो डायफ्राम जो नॉर्मल कंडीशन में क्लोज पोजीशन में रहते हैं, जो स्प्रिंग इसको दबा के रख देते हैं। ये प्लंजर का थ्रू जब पावर आएगा, सोलेनॉइड कॉइल में जब पावर आएगा, जो मैग्नेट बनकर इसको ऊपर की तरफ जाएगा। ये ऊपर की तरफ जाने से जो रेफ्रिजरेंट गैस का जो फ्लो है उसका प्रेशर का थ्रू इसको लिफ्ट कर देते हैं। ये डायफ्राम ऊपर की तरफ आएगा, गैस आगे जाएगा। वे कैसे काम करते हैं हम आप लोगों को दिखाएंगे। ये जो है हम लोग उसका अंदर डाल दिया, कोयल कनेक्ट किया हम लोग उसमें पावर दे देंगे इसको। देख सकते हैं इसको, प्लंजर अंदर की तरफ गया, वो मैग्नेटिक पावर है वो नीचे भी नहीं गिरेगा वो। ऊपर आ गया। जब भी डालें और स्प्रिंग का जो है डायरेक्शन देकर तो राइट पोजीशन में डालना चाहिए इसको। वापस इसको लगाए थे हम लोग। हमारा ये वीडियो आप लोग को पसंद आ गया तो लाइक सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।
जब भी हम लोग उसको टाइट करें क्रॉस टू क्रॉस स्क्रू डालकर टाइट करना चाहिए, तभी वो बराबर सीटिंग में आएगा। उसके बाद बाकी बॉस डालना है।